या अली या अली। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, छींक जिस्म की सारी कसाफत को दूर करती है और 7 रोज तक मौत से अमान देती है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, जिंदगी इस तरह बसर करो कि देखने वाले तुम्हारे दर्द की बजाय तुम्हारे सब्र पर रक्श करें। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, हर सुनी हुई बात को बयान ना करो, वरना तुम्हारी बेवकूफी के लिए यही बात काफी होगी। या अली हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, जिस जबान से झूठ निकलना बंद हो जाए उस जबान से निकली हुई हर दुआ कबूल होती है। या अली हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, जब आंखें नफ्स की पसंदीदा चीजें देखने लगे तो दिल अंजाम से अंधा हो जाता है। या अली हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, जिससे मोहब्बत की जाए उससे मुकाबला नहीं किया जाता। किसी को पा लेना मोहब्बत नहीं, बल्कि किसी के दिल में जगह बना लेना मोहब्बत है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिए, ताकि आपके दोस्त इससे मुस्तफीद हो सके। और इस तरह की मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिए।